100 से 150 ग्राम की मात्रा में आपको इसके पत्ते को तोड़ लेना, धूप में रख के उसको सुखा देना। जब वो सूख जाता है उसको कूट पीस के उसका चूरन बना लेना है। जब वो चूरन बना लेते हो आप, उसी का चूरन का इस्तेमाल करना है आपको। और उस चूरन का इस्तेमाल कैसे करना है, 1 चम्मच की मात्रा में आपको शहद ले लेना है और आधा चम्मच की मात्रा में इसके चूरन को ले लेना है। दोनों को बराबर मिला लेना है। मिलाने के बाद उसी को आपको चाटना है। और कब इसका इस्तेमाल करना है, सुबह और शाम को।